घर में जनरली माओं को सबसे ज़्यादा टेंशन रहती है तो वो है बच्चों की। बच्चों को सर्दी, खांसी, टॉन्सिल, अस्थमा कुछ भी हो जाए तो मम्मियाँ तुरंत पैनिक हो जाती हैं। बच्चे आइसक्रीम, चॉकलेट, केक, पेस्ट्री कुछ भी खा ले, हमें पता ही है कि उसने खा लिया है, तो आधे घंटे के अंदर अगर सितोप्लादी चूर्ण चटा दिया जाए तो उसे इन्फेक्शन होने की संभावना कम हो जाती है। 2 से 3 ग्राम जितना सितोप्लादी चूर्ण आप सुबह शाम शहद में मिलाकर बच्चे को भी चटा सकते हैं और आप भी ले सकते हैं।